हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आइए आज हम जानते हैं ड्राई कफ या सूखी खांसी के बारे में। कैसे पहचान करें कि हमें कौन सी खांसी है। जिसमें किसी भी प्रकार का बलगम या कफ नहीं निकलता है उसे हम सूखी खांसी कहते हैं। सूखी खांसी रात में ज़्यादा होती है और लगातार आती है। ठीक, और क्यों होता है इसे भी जानना बहुत ज़रूरी है। स्मोक, एयर पोल्यूशन, चेंज टेम्परेचर, एलर्जी और वायरल इन्फेक्शन के कारण हमें ड्राई कफ हो सकते हैं। अब हम जानते हैं ड्राई कफ में कौन कौन से मेडिसिन होते हैं। तो एसिटामिनोफेन, एम्ब्रियोजोल HCl, डेक्स्ट्रोमिथोफर्न, गुएफेंसिन, फिनाइल एफ्रिन, सूडो एफेडेफ्रिन, ये जो होते हैं ड्राई कफ के सिरप में पाए जाते हैं। अब हम जानते हैं कौन से ड्राई कफ सिरप जो होते हैं बेस्ट होते हैं। तो कोडेन ये क्या करता है, खांसी पैदा करने वाली गतिविधियों को कम करता है और उसके साथ साथ हमारे सर में होने वाले दर्द को भी कम करता है। दूसरा फाल्कोडिन, यह मस्तिष्क में दर्द रिसेप्टरों को बाधित करता है जिससे दर्द का एहसास कम होता है और यह मस्तिष्क में कफ रिफ्लेक्स के लिए केंद्रक को रोकता है। तीसरा जो होता है नास्कोपिन, नास्कोपिन जो होता है मस्तिष्क में दर्द और कफ रिफ्लेक्स के लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। कॉप्सिल्स, कॉप्सिल जो होता है नाक अगर आपका बह रहा है, नाक में जमाव है, छींकने में दिक्कत, आंखों से पानी आ रहा है छींकते टाइम, तो आप कॉप्सिल यूज कर सकते हैं। एक आपका अच्छा ऑप्शन बन सकता है। पांचवा जो है एक्सपेक्टोरेंट है। एक्सपेक्टोरेंट जो होता है खांसी से दर्द, जकड़न या सांस लेने की समस्या होती है आपको, तो आप इसे यूज कर सकते हैं। और आपका एक छठा ऑप्शन बनता है हल्दी कफ। अगर आपको गले में खराश है तो आप इसे यूज कर जा सकते हैं। अब हम जानते हैं इसके डोजेज के बारे में, कैसे हमें इसे लेना है। तो आप इन्हें दिन में 15 ml ले सकते हैं, यानी कि 3 टाइम, सुबह दोपहर शाम 5-5 ml करके आप ले सकते हैं। अब हम जानते हैं अगर किसी को शुगर है या डायबिटीज़ है तो उसे कौन सा सिरप हमें देना चाहिए सूखी खांसी में। तो उससे एस्कोरिल देना चाहिए। एस्कोरिल जो होता है खांसी, अस्थमा, खराश अगर है गले में, गाढ़ा बलगम है, फेफड़े में उसके सूजन है और कई स्थितियों में इसका उपचार किया जाता है। दूसरा जो होता है जेडेक्स प्लस, जेडेक्स प्लस जो होता है सूखी खांसी और एलर्जी से हुई खांसी के लिए राहत देता है। तीसरा जो होता है ये होम्योपैथिक है, स्टोबैल, स्टोबैल जो सिरप होता है ये खांसी को आसानी पैदा करता है और खांसी को कम करता है। और चौथा जो होता है एलेक्स, ये छींकने में दिक्कत, नाक बहना या आंखों में पानी निकलने और गले की जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से भी राहत दिलाता है। अब हम जान जाते हैं इनके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इनसे आपको डिजीनेस, हेडक, अपसेट स्टमक, नोजिया, वोमिटिंग, ड्राई माउथ हो सकते हैं। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।